हेलो गाइस, वेलकम टू माय ब्लॉग एंड चैनल। आप सभी का स्वागत है हमारे ब्लॉग में। आज जन्माष्टमी है तो आज देखते हैं सुबह सुबह का राधा कृष्ण जी का मंदिर का दृश्य। सुबह सुबह क्या चल रहा है राधा कृष्ण जी के मंदिर पे। हमारे आपको मैंने दिखाया था ब्लॉग में, बैन गोपाल जी का मंदिर है मेरे घर के पास। तो गाइस चलते हैं उसमें और देखते हैं क्या है सुबह सुबह। तो देखिए गाइस, सजावट चल रही है, यहाँ पे सजावट हो रही है, ये सब कुछ चल रहा है। यहाँ पे रात को बहुत ज़्यादा अच्छी सजावट होने वाली है और हमारे बांके बिहारी जी का, कृष्ण जी का जन्मदिन मनाया जाएगा बैंड गोपाल मंदिर में। तो गाइस चलते हैं अंदर। ये देखिए गाइस, हमारे बांके बिहारी जी कितने सजे हुए बैठे हुए हैं। तो गाइस चलते हैं अंदर। तो गाइस हम दर्शन करके आ चुके हैं और हम चलते हैं। अब रात को आएंगे और आपको दिखाऊंगा मैं कैसा होता है रात को यहाँ पे। इतना अच्छा प्रोग्राम, बहुत ज़्यादा भीड़ और बहुत ज़्यादा रोशनी होती है यहाँ पे। तो गाइस चलते हैं आगे। अब मैं आपको दिखाता हूँ एक बाज़ार का मंदिर, जिसमें वो वहाँ पे भी हमारे राधा रानी जी बहुत अच्छे तरीके से सजे हुए होंगे, बहुत अच्छे सुंदर से लग रहे होंगे हमारे बांके बिहारी जी के जन्मदिन पर। तो गाइस चलते हैं अब दूसरे मंदिरों में, आपको दिखाता हूँ वहाँ का दृश्य है। चलिए गाइस।